वाह, इतनी सारी गाड़ियाँ, कितनी सारी गाड़ी है। वाह, एरोप्लेन, वाह, ट्रक, रेड कलर का ट्रक है। वाह, ब्लू कलर का ट्रक, बहुत सारे ट्रक है। इधर तो जेसीबी भी है। और ये क्या है ट्रक, इसमें तो शेर है और लॉयन भी है। वाह, ये क्या है, ये तो ट्रैक्टर है। और इधर भी है कुछ। वाह, ये तो थार है। और ये क्या है, कंटेनर ट्रक। इधर तो बस है। और वाह, इधर तो क्या है, वाह, इधर तो गाड़ियां हैं दो दो। ये तो है, और ये ग्रीन कलर की। और इधर देखो क्या है हमारे पास। वाह, कितनी सारी गाड़ियां हैं, बहुत सारी गाड़ी है। वाह, कितना अच्छा पुल है। और ट्रेन भी कितनी अच्छी है। और ये भी ट्रेन है हमारे पास, कितनी मस्त ट्रेन है। वाह, इस ट्रेन को लेके चलते हैं जल्दी से, कितनी प्यारी ट्रेन है। वाह, ये तो चलने लगी। वाह, इसको जल्दी से लेके चलते हैं, कितनी अच्छी ट्रेन है। इसको यहीं खड़ा करते हैं, इधर हमने खड़ी कर दी। वाह, कितनी प्यारी ट्रेन है। अभी और लेने चलती है हम, अभी एरोप्लेन को लेने चलते हैं। वाह, एरोप्लेन को जल्दी से लेके आते हैं। वाह, ये तो उड़ रहा है। वाह, ये तो उड़ गया। इसको जल्दी से लेके चलते हैं इधर की साइड, इस पुल से उड़ाएंगे इसको। इस पुल से हम उड़ाते हैं। वाह, ये तो उड़ गया, कितना ऊंचा उड़ा है। वाह वाह, इसको यहीं पे खड़ा करते हैं, खड़ा हो गया। और अभी चलते हैं और लेने। वाह, अपने रेड वाले ट्रक को लेके चलते हैं जल्दी से। वाह, कितना अच्छा ट्रक है हमारा। वाह, ब्यूटीफुल, कितना अच्छा ट्रक है। अब इस पुल से लेके चलते हैं अपने इस ट्रक को। वाह, ये तो यहाँ पे अटक गया। ओह नो, ये तो यहाँ पे अटक गया। अभी दूसरा ट्रक भी आ रहा है, कलर का ट्रक भी आ रहा है। वाह, कितना प्यारा ट्रक है ये तो। और वो रेड वाला यहाँ पे अटका है, ब्लू वाला यहाँ पे आ गया है। वाह, ये भी यहाँ पे रुक गया। और इधर से एक और ट्रक आ रहा है। वाह, इधर से एक और ट्रक आ रहा है, इसमें तो हाथी है और शेर भी है। जंगल से आ रहा था ये ट्रक, हमने वहाँ पे रोक लिया था। वाह, कितना प्यारा ट्रक है। ये भी निकल चुका है इधर से। और उधर एक ट्रक है। ये तो इधर तो रास्ता नहीं है, ये रास्ता खराब है। वाह, उधर से ये टक्कर मार रहा है। नो नो नो, ओ नो नो, ये तो गिर गया। ओ नो, ये क्या कर दिया, तो एक्सीडेंट हो गया। अपनी जेसीबी को जल्दी से लेके आते हैं। वाह, इधर जेसीबी है, इसको लेके चलते हैं जल्दी से। और उन सभी को उठाएंगे इससे। इस जेसीबी से जल्दी से उठाते हैं। वाह, ये ट्रक को उठा रही है। ओ वाह, सीधा कर दिया ये ट्रक। और दूसरा वाला ब्लू कलर का ट्रक है, इसे भी सीधा करते हैं। वाह, जेसीबी ने उसे भी सीधा कर दिया। और इसको भी सीधा करते हैं। नो, ये क्या कर दिया। इस रेड वाले ट्रक को पीछे लगाते हैं। वाह, ये तो पीछे जा रहा है। वाह, ये तो बैक हो गया। इधर से देखते हैं। वाह, ये तो बैक हो गया। इसे पीछे करते जल्दी से, ये पीछे हो गया। और ब्लू वाला ट्रक इधर खड़ा है और रेड वाला इधर हो गया। और हमारी ट्रेन ये है, इसको चला के देखेंगे जल्दी से। इसको खड़ा करते हैं, ये स्टॉप है ट्रेन का, इसको भी खड़ा करते हैं जल्दी से। और ट्रेन को चलाते हैं। वाह, हमारी ट्रेन चलने लगी। ओह नो, ये क्या हो गया, स्पाइडरमैन इसके नीचे आ गया है। इसको जल्दी से हटाते हैं स्पाइडरमैन को। ओह वाह, हट चुका है। अब हमारी ट्रेन कितनी तेज चल रही है। वाह, कितनी अच्छी ट्रेन है, कितनी तेज चल रही है हमारी ट्रेन। वाह, इधर हमारा पुल है। अभी हमारे पास बहुत सारी गाड़ियां हैं। अभी हम अपना ट्रैक्टर लेके चलते हैं जल्दी से। वाह, अपने ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। हमारा कितना अच्छा ट्रैक्टर है, इसको जल्दी से लेके चलते हैं सीधे।
वाह, हमारा ट्रैक्टर बहुत अच्छा है, इसको जल्दी से लेके चलते हैं। वाह, ये वहाँ से यहाँ पे बैक करके यहाँ पे लगाते हैं पीछे की साइड में, और पीछे लगाते हैं इसको जल्दी से। इधर हमने खड़ा कर दिया अपना ट्रैक्टर, अभी और लेने चलते हैं। हमारा ट्रक है, ये सामान है इसमें अंदर, इसको जल्दी से लेके चलते हैं। वाह, ये तो कंटेनर है, इसको जल्दी से लेके चलते हैं। वाह, हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। अब हम अपने पुल के ऊपर से लेके जाएंगे इस कंटेनर को। ओ नो, ये तो यहाँ पे आके अटक गया। ओ नो, ये क्या हो गया? अभी और बस आ रही है इसके पीछे से, जल्दी से बस को लेके चलते हैं। वाह, हमारी बस जा रही है। उधर तो वो ट्रक उसमें लटक गया है, वो खराब है ना पुल, उधर लटक गया है हमारा ट्रक, तो ये बस जाके वहाँ पे रुकेगी। ओ नो, ये क्या हो गया? वाह, ऊपर तो ट्रक है, इधर से पीछे से बस आ रही है। ओ नो, इधर एक्सीडेंट होने वाला है। नहीं नहीं, ये ट्रक नीचे गिरने वाला है। ओ नो, ये क्या हुआ? ट्रक गिर गया, बस भी गिर गई। ओ नो, ये क्या हुआ? थार भी आ रही है, इधर से हमारी थार है, इसको जल्दी से लेके चलते हैं। वाह, कितनी प्यारी थार है, इसको भी जल्दी से लेके चलते हैं। ये क्या हुआ? इसने ये तो गिरा दिया, इसको खड़ा करते हैं जल्दी से। वाह, गेट खड़ा हो गया, और इसको जल्दी से उधर की साइड में लगाते हैं। वाह, हमारी थार कितनी प्यारी थार है, इसको जल्दी से लगाते हैं। और इधर हमारा ट्रक पलट गया है, इसको खड़ा करते हैं, सीधा करते हैं। इस ट्रक को जल्दी से खड़ा करते हैं। हमारी जेसीबी आ चुकी है, जल्दी से इस ट्रक को खड़ा करते हैं। ओ नो, ये क्या हुआ? हमारा ट्रक खड़ा हो गया। ओ वाह, हमारा ट्रक खड़ा हो गया इधर की साइड। अभी इस बस को जल्दी से निकालते हैं, पीछे की साइड करते हैं अपनी जेसीबी से, जल्दी से पीछे करते हैं इस बस को। वाह, पीछे हो चुकी है हमारी बस, और हम ये खड़ा करते हैं, अपने हाथों से खड़ा करेंगे इसको, स्पाइडरमैन को। वाह, ये खड़ा हो गया, और ये सभी खड़े करते हैं। ओ नो, फिर से गिर गया वो, इसको भी जल्दी से खड़ा करते हैं। ओ नो, ये तो बार बार गिर रहा है, इधर से ये खड़ा करते हैं जल्दी से। वाह, ये सभी खड़े हो गए। अपनी ट्रेन को भी पटरी पे लगाते हैं। वाह, हमारी ट्रेन पटरी पे आ चुकी है। हमारे पास बहुत सारी गाड़ियां हैं, अभी इन सभी गाड़ियों को लेके चलते हैं जल्दी से। और पिंक वाली इस गाड़ी को लेके चलते हैं जल्दी से। वाह, कितनी प्यारी गाड़ी। ओ नो, ये किधर भाग रही है? इधर लेके चलते सीधा। वाह, ये भी निकल गई उधर। और इस ग्रीन वाली गाड़ी को भी लेके चलते हैं जल्दी से। वाह, ये भी गई। वाह, इधर बहुत सारी गाड़ियां हैं। ये रेड कलर की है, पिंक कलर की, ग्रीन कलर की हमारे पास 2 हैं, और येलो कलर की है, ऑरेंज कलर की है, ब्लू कलर की। इधर से चालू करते हैं, इधर से लेके चलते हैं अपनी गाड़ियों को। वाह, ये तो जा रही हैं, कितनी मस्त गाड़ियां हैं हमारी, कितनी प्यारी प्यारी हैं। ये तो पहुंच चुकी। वाह, ब्लू वाली गाड़ी पहुंच चुकी है हमारे पुल पर, इधर से गिरेगी। वाह, ये तो यहाँ से गिर सकती है, ये तो गिर गई यहाँ पर। इधर आके इसको सीधा करते हैं। वाह, ये सीधी हो गई, इसको यहीं पे रखते हैं। अभी और सारी गाड़ियाँ आएंगी एक एक करके। वाह, ऑरेंज वाली गाड़ी, ये भी यहाँ से गिरेगी। ओ नो, ये क्या हुआ? ये तो गिर गई यहाँ पर, इसको भी सीधा करते हैं जल्दी से। वाह, ये भी सीधी हो गई, इसको यहाँ पे खड़ा करते हैं। अभी एक और गाड़ी लेके चलते हैं, येलो कलर वाली। वाह, येलो वाली गाड़ी भी आ गई, इसको भी लेके चलते जल्दी से। ओ नो, ये भी यहाँ से गिरेगी। ओ नो, ये क्या हुआ? ये तो यहाँ पे गिरी है जाके, इसको भी इधर जाके लगाते हैं। वाह, कितनी प्यारी गाड़ियाँ हैं हमारे पास, बहुत सारी गाड़ी हैं। और ये भी लेके चलते हैं इस वाली गाड़ी को, ग्रीन वाली गाड़ी को।
ये भी गाड़ी आ चुकी है, ये भी यहाँ से गिरेगी। कर रहा है, एक्सीडेंट हुआ है। नो, ये क्या हुआ? ये यहाँ पे जाके गिर गई और इसको भी खड़ा करते हैं जल्दी से। इसको यहाँ पे लगाते हैं। हमारे पास बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई इधर, अभी और रह गई हैं हमारी 3 गाड़ी रह गई हैं। इस ग्रीन वाली गाड़ी को भी लेके चलते जल्दी से। वाह, ये भी आ चुकी है गाड़ी ग्रीन वाली, इसको भी लेके चलते जल्दी से। ओह नो, ये भी आके गिर गई यहाँ पर, इसको भी पीछे लगाते हैं साइड में। वाह, हमारे पास इधर बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, अभी 2 और रह गई हैं, इसको भी लेके चलते जल्दी से। वाह, ये भी आ चुकी है पिंक कलर की गाड़ी, ये भी गिर गई। वाह, ये भी ऊपर से नीचे गिर गई, इसको भी पीछे लगाते हैं। वाह, ये भी लगा दी। और रेड कलर की गाड़ी रह गई है, इसको भी लेके चलते हैं जल्दी से। ये भी पुल पर आ चुकी है गाड़ी को, इसको भी गिराते हैं जल्दी से। ओह नो, ये तो यहाँ पे आके गिरी है, इसको सीधा करते हैं। वाह, ये भी सीधी हो गई, इसको भी यहाँ खड़ा करते हैं जल्दी से। हमारे पास बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई इधर की साइड में। और हम अपनी ट्रेन की तो ये गिर गए हैं, इसको भी सीधा करते हैं जल्दी से। वाह, इनको भी सीधा कर दिया, फिर से गिर गया ये, इसको सीधा करते हैं जल्दी से। और इसको भी लगाते हैं स्टॉप और ट्रेन को चलाते जल्दी से। वाह, ओह नो, ये क्या हुआ? हमारी ट्रेन चलने लगी। वाह, कितनी प्यारी ट्रेन है। ओ, इधर जाके रुक गई, इसको सीधा करते हैं जल्दी से, पटरी पे लगाते हैं, ये चलने लगी। वाह, ये तो स्पाइडरमैन अकेला रह गया है इधर की साइड में, उधर तो सारे स्पाइडरमैन और कैप्टन अमेरिका है। इसको उधर की साइड लेके चलते हैं जल्दी से। वाह, ये तो जा रहा है, ये पुल से जाएगा ऊपर होके। वाह, ओह नो, ये यहाँ पे जाके गिर गया, इसको सीधा करते हैं जल्दी से। वाह, ये तो खड़ा हो गया। टाटा बाय बाय। इधर जाके सभी मिल गए इसके साथ ही। और हम दिखाते हैं हमारे पास क्या क्या है। वाह, कितना सामान है। इधर हमारे ट्रक हैं और ये हमारा गेट है। उधर सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं।